अभी हम लोग यहाँ पे ये जो आप लोग एग्जॉस्ट देख रहे हो, यहाँ पे देखो रॉयल एनफील्ड यहाँ पे बैजिंग भी है। तो इस एग्जॉस्ट को अपने क्लासिक 350 में लगाएंगे। एंड डेडिकेशन देखो गाइस, यहाँ पे काम भी करना है, इसके साथ बंदी के साथ बात भी करना है। ये है शंकर। शंकर किए कॉल करती ओ बाबू बाबू सुना कि बाबू तमें सुना ताले जबरदस्त भाई। अभी एक फील आ रहा है कि बुलेट चला रहा हूँ। बैकफायर मार रहा है भाई साहब, खतरनाक बैकफायर मार रहा है भाई। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जय श्री राम। सो गाइस, कैसे हो सब? तो आज आपके लिए एक बहुत बढ़िया धमाकेदार कंटेंट लेके आया हूँ। तो ये टाइटल एंड थंबनेल आप लोगों ने देख लिया होगा। तो इस बाइक पे आज हम लोग करने वाले हैं एग्जॉस्ट चेंज। इनफैक्ट करने वाले हैं क्या, ऑलरेडी कर चुका हूँ, लेकिन इंट्रो शूट नहीं किया था। तो अब चलो फाइनली आप लोग देखो एग्जॉस्ट। सो दोस्तों, अभी हम लोग यहाँ पे ये जो आप लोग एग्जॉस्ट देख रहे हो, यहाँ पे देखो रॉयल एनफील्ड यहाँ पे बैजिंग भी है। तो इस एग्जॉस्ट को अपने क्लासिक 350 में लगाएंगे। स्टॉक एग्जॉस्ट ऑलरेडी रिमूव हो चुका है, बस ये वाला एग्जॉस्ट फिट करते हैं। एंड इस तरह जो साउंड आता है आप लोग को दिखाते हैं। एंड डेडिकेशन देखो गाइस, यहाँ पे काम भी करना है, उसके साथ बंदी के साथ बात भी करना है। ये है शंकर। चल शंकर जल्दी। भाई खराब है। फुटी बनने? हां फुटी हो ना, এটা फुटी গ্লাস সুল আছে, অল্প সাউন্ড হবে ফুটাটা। ফুটলে সেই বুলেট আজু। तो दोस्तों, ये एग्जॉस्ट फिट हो चुका है। अभी आप लोग को इसका साउंड विदाउट डिबिकुलर सुनाता हूँ गाइस। ये आप लोग का अभी आइडल में है, विदाउट एनी रेव ऐसे साउंड होगा कोल्ड स्टार्ट में। तो इसको भी रेव करके साउंड सुनते हैं इसका गाइस। तो ये था आप लोग का ऐसा साउंड इस एग्जॉस्ट का विदाउट डिबिकुलर। तो दोस्तों, अभी आप लोगों ने इसका साउंड सुना। अभी इसको गाड़ी पे मोटर ब्लॉक पे देखते हैं कैसा क्या आता है। सो इधर से चलते हैं। इस ओ भाई साहब, क्या साउंड है यार, क्या साउंड है। तो गाइस चलो यहाँ पे एक पुल लेते हैं इस बाइक के साथ। जबरदस्त भाई। अभी एक फील आ रहा है कि बुलेट चला रहा हूँ। भाई साहब, एक छोटा सा राउंड ले रहा हूँ मैं, लेकिन घर अभी जब जाऊँगा डीबी किलर के साथ ही जाऊँगा। पहले दिन में मुझे रिस्क नहीं लेना ट्रैफिक का। उसे भी रात का समय है, 10 बजने को आ रहा है, बट कभी कभार ट्रैफिक लेट भी चेकिंग करता है। ये साउंड सुना और बताओ कमेंट सेक्शन में कैसा लग रहा है। बैकफायर मार रहा है भाई साहब, खतरनाक बैकफायर मार रहा है भाई। गाइस एक और राउंड गाइस, मन नहीं भरा मेरा।
जबरदस्त भाई, मजा आ गया, पूरा वर्थ इट है गाइस। मतलब इतना ज़्यादा लाउड है जितना होना चाहिए। कुछ बुलेट के जो एग्जॉस्ट होते हैं कान को चुभते हैं, लेकिन ये कान को चुभ नहीं रहा भाई, बहुत सूदिंग एग्जॉस्ट है ये। मज़ा आ गया भाई। चलो मैंने फाइनल कर दिया, मैं इसको लगाऊंगा। ये बस ट्रायल कर रहा था, अगर मुझे पसंद आता तभी मैं इसको खरीदने वाला था। मन लग गया गाइस, और जो चीज़ मन लग जाता है मुझे, एक बार मैं इसको लेके ही रहता हूँ। थोड़ा अभी घर पे डांट पड़ने वाला है, बोलेंगे क्यों फालतू का पैसा खर्चा किया। एंड ये एग्जॉस्ट आपको 4500 रुपये का पड़ जाता है। आपको अगर ख़रीदना है तो आप लोग ब्लैक हेड कस्टम्स में आके ख़रीद सकते हो, यहाँ पे अवेलेबल रहता है। एंड अगर आप लोग भुवनेश्वर से नहीं हो तो ऑनलाइन भी ये अवेलेबल है ऑफिशियली। एंड ये रॉयल एनफील्ड की तरफ से ये एग्जॉस्ट है गाइस। तो इसको अगर आप डीबी किलर के साथ लगाओगे तो ये लीगल है, विदाउट डीबी किलर ये इलीगल है। मैं फ़िलहाल इसको विदाउट डीबी किलर चला रहा था, लेकिन क्लोज एनवायरनमेंट में जहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा ना हो वहीं पे मैं इसको विदाउट डीबी किलर चलाऊंगा। अदरवाइज ट्रैफिक में मैं डीबी किलर के साथ ही चलाऊंगा। एक बार आप लोग का भी विथ डीबी किलर भी साउंड सुना देते हैं गाइस। हे मो मन को लग गला प्रबल भाई, नहीं तो डीबी किलर लगे घर को डीबी किलर लगे जी पचर को गाड़ी गाँव गले गाँव रे ठीक। सो गाइज ये आप लोग का कुछ ऐसा लुक हो जाएगा। हाँ थोड़ा अभी अजीब लग रहा है क्योंकि ये जो पाइप है ये आपका क्रोम कलर में है एंड यहाँ पे एग्जॉस्ट ब्लैक है। तो इसको मैं यहीं पे ब्लैक हेड में इंजन एंड ये जो पाइप है इसको ब्लैक कलर करवा देंगे। मैं अविनाश भैया के साथ बात कर लूँगा। तो एक बार डोमिनार आ जाए उसके बाद इस बाइक को दे देंगे गाइस ये जो इंजन और इसको ब्लैक कलर करने के लिए। तो ये कुछ आप लोग को ऐसा फिनिश एंड लुक में दिखेगा। एंड जो स्टॉक लुक में था वो थोड़ा ज़्यादा लंबा था, ये थोड़ा आपको अभी शॉर्ट कैन लुक लग रहा है एंड मुझे पर्सनली अच्छा लग रहा है। एंड पीछे का साइड का जो है वेट भी गाइस थोड़ा रिडक्शन फील हुआ मेरे को। तो अभी आप लोग को डीबी किलर के साथ साउंड सुनाते हैं। तो गाइस अभी शंकर जो है यहाँ पे डीबी किलर इंस्टॉल कर रहा है। ये देखो इतना हंस रहा है, हंसमुख चेहरा इसका। याद रखना कुछ भी काम हो इधर आ जाना, इसको दे देना, पूरा एक्सपर्ट है ये सारे बाइक्स में गाइस। इवन सुपर बाइक भी यहीं पे काम यही करता है। शंकर किए कॉल करची बाबू बाबू सोना से बाबू तमें सोना ताले। तो दोस्तों फाइनली डीबी किलर लग चुका है एंड अभी आप लोग को विथ डीबी किलर इसका साउंड सुनाते हैं। ये आप लोग का आइडल एंड टोटली स्टॉक जैसा ये भी साउंड थोड़ा स्टॉक से थोड़ा सा ज़्यादा बेसी लग रहा है अभी गाइस। एंड रेव करने पे गाइस रेव करने पे भी गाइस विथ डीबी किलर भी अच्छा खासा साउंड हो रहा है। स्टॉक से बहुत ज़्यादा बेटर साउंड है गाइस। एंड अभी ये डीबी किलर के साथ रोड लीगल है, ट्रैफिक में भी जाने में कोई दिक्कत नहीं सिटी में। आप जब हाईवे पे जाओगे या फिर गांव वगैरह में रहते हो विदाउट डीबी किलर चलाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सिटी में यार नॉइज़ करता है तो ऑब्वियसली मैं डीबी किलर के साथ ही प्रेफर करूँगा। बाकी आप लोग को विदाउट डीबी किलर कोई खाली रास्ते पे बाद में वीडियो बना के दिखाएंगे। है ब्रो। तो दोस्तों कैसा लगा आप लोग का आज का ये वीडियो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताओ। विथ डीबी किलर थोड़ा सा साउंड अभी कम हो रहा है एंड विदाउट डीबी किलर तो आप लोगों ने देखा था। चलो इसको विथ डीबी किलर भी थोड़ा भगा के देखते हैं कैसा क्या आता है साउंड। डेफिनेटली विदाउट सॉरी क्या बोल रहा हूँ, विथ डीबी किलर भी अच्छा साउंड आ रहा है, लेकिन विदाउट डीबी किलर इतना ज़्यादा लाउड हो जा रहा है ना गाइस कि आप लोग लाइक ट्रैफिक में नहीं चला सकते। श्योर आप लोग को ट्रैफिक पुलिस पकड़ लेगा। एंड अगर भी आप लोग बताओ कि इसमें रॉयल एनफील्ड का एग्जॉस्ट है, लेकिन वो लोग ज़रूर सख्त करेंगे एंड आप लोग का फाइन कर सकते हैं। तो मैं आप लोग को ट्रैफिक में रिकमेंड करूँगा कि डीबी किलर के साथ चलाओ, बिल्कुल फाइन नहीं लगेगा। इतना साउंड बहुत सही है, 80 डेसिमल साउंड के नीचे ही रह रहा है। एंड विदाउट डीबी किलर बाद में एक खाली रोड पे व्लॉग करेंगे। आज के वीडियो में तो भाई बहुत मज़ा आ गया। एंड ये जो एग्जॉस्ट लगाने के बाद इसका जो वेट है रिडक्शन हो गया पीछे से, तो इसकी वजह से अभी थोड़ा परफॉर्मेंस भी अच्छा हो गया गाइस इस बाइक का। बाय द वे बुलेट परफॉर्मेंस सेंट्रिक बाइक है नहीं, बट अभी चलाने में गाइस थोड़ा और ज़्यादा स्मूथ एंड परफॉर्मेंस वाला फील आ रहा है।
विद कंपैरिजन टू द स्टॉक एग्जॉस्ट जो पहले था। ये भी गाइस एक काइंड ऑफ स्टॉक एग्जॉस्ट ही है, क्योंकि ये कंपनी का, ये रॉयल एनफील्ड का ऑफिशियल है एंड ये लीगल एग्जॉस्ट है गाइस। आप लोग को ट्रैफिक पुलिस कुछ नहीं करेंगे अगर आप लोगों ने डीबी किलर लगाया हुआ है। नहीं लगाओगे तो गाइस उसका मैं कुछ बोल नहीं सकता, आपके ऊपर है, आप लोग उनको कैसे ट्रीट कर सकते हो, आप लोग उनका मैनिपुलेट कर सकते हो रॉयल एनफील्ड का लोगो दिखा के कि नहीं। तो यही बताना था। अगर आप लोग को ये वीडियो आज का अच्छा लगा तो गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना अगर नए हो, एंड वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना दूसरे क्लासिक 350 ओनर के साथ, जो लोग थोड़ा सा एग्जॉस्ट चेंज करके अच्छा साउंड लाना चाहते हैं लीगल वाला, जिसमें उन लोगों को ट्रैफिक में कोई दिक्कत भी ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे गाइस। जय श्री राम।